चेस्टान कोल्ड सिरप दोस्तों, जो कि बच्चों में होने वाले सर्दी जुकाम की समस्या, नज़ले की समस्या और बुखार की समस्या को ठीक करने के लिए यूज कराया जाता है। और इसका जो है बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिलता है हमारे बच्चों में। इसके अलावा दोस्तों, अगर बच्चे को खांसी की समस्या हो जाती है या फिर बच्चे को बार बार छींक आ रहा है एलर्जी के कारण, तो उसको भी ठीक करने के लिए सिरप का इस्तेमाल कराया जाता है। तो इसलिए इसे यूज करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि डॉक्टर जो बच्चे के एज वेट हेल्थ कंडीशन के अकॉर्डिंग दवा की डोज को अलग अलग डिसाइड करते हैं। और अब आज के लिए बस इतना ही। ऐसी दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, आइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।